तो है गाइस बैक टू माय न्यू चैनल गाइस। मैं आपके लिए फिर से लाया हूँ ये नया गैजेट गाइस। इसका नाम है अलार्म डोरेमोन क्लॉक। इसके साथ ये इसकी फास्ट टाइप सी केबल आती है। और गाइस ये इसका सबसे मेन चीज, अब देखना अभी ब्लूटूथ मोड के अंदर ना मेरे फ़ोन से कनेक्ट है। मैं इसको अपने आईफोन से कनेक्ट करता हूँ। अभी ये आईफोन 15 है। मैं खुद का आईफोन 15 से कनेक्ट करता हूँ। ये अभी मेरे आईफोन 16 से कनेक्ट, मैं अभी इसको मेरा आईफोन 15 से कनेक्ट कर देता हूँ। यस गाइस, अब इसके अंदर इसने बोल दिया कि डिवाइस डिस्कनेक्ट है। अब मैं यहाँ पे जाऊँगा ऊपर जाने के बाद यहाँ पे मुझे ब्लूटूथ का ऑप्शन मिलता है। ब्लूटूथ ऑन कर दिया, मैं ब्लूटूथ सेटिंग्स में चला गया हूँ। मैं इसके अंदर पिक्सल 4 नाम से होगा, पिक्सल 4। अब ये मेरे आईफोन से कनेक्ट है। अब मैं इसको जल्दी से चलाता हूँ। मैं यूट्यूब में चला चुका हूँ। यहाँ पे जाके मैंने सर्च कर दिया बस हुरुरु सॉन्ग। तो गाइस मैं आपको सुना देता हूँ, देखो। गाड़ लिया नया शरारा, ओवे का पक्का गाना, गाड़ लिया नया शरारा, ओवे का पक्का गाना, बहुत तेरी नाचेगी खुल के। गाइस इसका फुल है। तो गाइस आज के लिए इतना है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माय वीडियो एंड बाय बाय।